इस बार ठंड ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। अगर जल्दी ही खाने का इंतजाम नहीं हुआ तो कई पक्षी भूख से मर जाएंगे। रानो चिड़िया अपने खेत में खड़ी रो रही थी। उसने बड़ी मेहनत से टमाटर उगाए थे, लेकिन बर्फबारी की वजह से सारे टमाटर गलकर काले पड़ गए थे। हाय मेरा नसीब, मेरी महीनों की मेहनत पानी में मिल गई। अब मैं अपने दोस्तों, ये रहे हमारी आज की वीडियो के प्यारे सब्सक्राइबर्स और फॉलोअर्स के नाम। रूबीना अब्दुल्ला, अमरजीत, अहन नागरा, शीबा, शाजल। जो नहीं चुने गए, चिंता मत करो, अगली बार तुम भी बन सकते हो जंगल के सुपरस्टार। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं मैं आपका नाम अपनी कहानी में लूं, तो देर किस बात की, जल्दी से कमेंट करके अपने बच्चों को क्या खिलाऊंगी। ये टमाटर तो जहर बन चुके हैं। कालू कौवा नदी के किनारे उदास बैठा था। तभी उसकी नजर नदी के किनारे पड़े गोल गोल चिकने पत्थरों पर पड़ी। उसका शैतानी दिमाग चल पड़ा। अरे वाह, ये पत्थर तो बिल्कुल टमाटर जैसा गोल है। अगर मैं इस पर थोड़ा सा रंग लगा दूं, तो कोई पहचान नहीं पाएगा। इस भूखमरी में लोग बिना देखे ही खरीद लेंगे। कालू ढेर सारे पत्थर लेकर एक गुप्त गुफा में आ गया। उसके पास एक डब्बे में लाल पेंट रखा था। उसने पत्थरों को लाल रंग में डुबोना शुरू किया। बस थोड़ा सा लाल रंग और ये पत्थर बन गया कश्मीरी टमाटर। अब जंगल का सारा पैसा मेरी जेब में होगा। रानो अपने घर की रसोई में थी। वो बचे कुचे आधे खराब टमाटरों को छांट रही थी। उसने सड़े हुए हिस्से फेंक दिए और जो थोड़ा बहुत अच्छा गूदा बचा उसे उबालने लगी। माँ, ये तो बहुत कम है, हम इसे कैसे बेचेंगे? बेटा, हम झूठ बोलकर कुछ नहीं बेचेंगे। हम इन बचे हुए टमाटरों का गर्मा गर्म सूप बनाएंगे। ठंड में सूप सबको फायदा करेगा। अगले दिन कालू ने बाजार में अपनी दुकान सजाई। लाल लाल चमकदार पत्थर दूर से ही चमक रहे थे। ले लो भाई, ले लो, कश्मीर के खास बर्फीले टमाटर। ये कभी खराब नहीं होते, एकदम सख्त और ताजे। जल्दी आइए, माल खत्म होने वाला है। जब कालू अपने पत्थर बेच रहा था, तभी वहाँ एक बूढ़ी गौरैया लाठी टेकते हुए आई। वो ठंड से कांप रही थी और बहुत कमजोर लग रही थी। बेटा कालू, मेरे पास पैसे तो नहीं है, लेकिन ये मेरे गले की पुरानी माला ले लो। इसके बदले मुझे एक लाल टमाटर दे दो। 2 दिन से मैंने कुछ नहीं खाया।